सादर नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर राकेश ऋषभ आपकी सेवा में पुनः एक नई कविता लेकर आज प्रस्तुत हूँ। दोस्तों, आजकल ऐसे सुनने को मिल रहा है कि जिससे मन दुखी होता है। कहीं पत्नी पति को मारकर 15 टुकड़े कर ड्रम में भर के सीमेंट से जाम कर देती है, और कहीं सुनने को मिलता है कि पति पत्नी की हत्या कर उसे सूटकेस में भर दिया। ऐसी घटनाएं हमें सोचने पर मजबूर करती हैं, और ये पति और पत्नी के पवित्र रिश्ते को कलंकित करती हैं। हम किस दिशा में जा रहे हैं, ये समाज को सोचना होगा, और एक ऐसी सभ्यता और संस्कृति का निर्माण करना होगा जो जन कल्याणकारी हो। लोग सदाचार, नैतिकता और जो भी परिवार के मानदंड हैं, पारिवारिक मूल्य हैं, सामाजिक मूल्य हैं, उसका पालन करें। वैसे कहने को तो हम पति को परमेश्वर कहते हैं, परमेश्वर की संज्ञा स्त्रियां देती हैं, लेकिन वास्तव में उसकी स्थिति क्या है आज, ये सोचनीय है, चिंतनीय है। आज की कविता हास्य और व्यंग में लिपटी हुई इसी विषय पर आधारित है। कविता का शीर्षक है पति परमेश्वर। आप देखें तो पति नौकर बन के रह जाता है और पत्नी राज करती है। फिर भी ऐसी घटनाएं सुनने को मिलती है जहां पर तालमेल नहीं होता है, मानसिक संतुष्टि नहीं है, आपस में जो एक प्रेम का संबंध होता है वो कहीं खो गया होता है, और जो एक मजबूत संबंध से हम जन्म जन्मांतर के साथी बनते हैं वो कहीं दूर दूर तक नज़र नहीं आता है, जिसके कारण इस तरह की विभत्स घटनाएं हमारे समाज में घटित हो रही हैं, जिसे हमें रोकने की ज़रूरत है। कुछ न कुछ परिवर्तन करने की ज़रूरत है। तो आइए हास्य और व्यंग्य में लिपटी हुई कविता पति परमेश्वर पेश करता हूँ। आप इसका आनंद लीजिए और एक मैसेज भी आपको इस कविता से प्राप्त होगा। तो शीर्षक है पति परमेश्वर। पति का मतलब कोई नहीं लब, पति का अर्थ कूड़ा करकट व्यर्थ। पत्नी अर्थात पति की स्वामिनी, जिसका तू सुसंस्कृत अप्रत्यक्ष नौकर, कहने भर का शौहर, दिन रात गुलामी करता, अप्रत्यक्ष सलामी करता। पत्नी होती है स्वामिनी, रानी, महारानी, स्वेच्छा से तू बना उसका नौकर चाकर, हुक्म चलाती है आकर, सूक्ष्म आदेशानुपालन होता। पति अप्रत्यक्ष ढंग से रोता, जिंदगी का बोझा ढोता, अरमान चकनाचूर, बेगारी को मजबूर, दिन रात हुक्म बजाता, कोई वेतन भी न पाता, सब स्वेच्छा से ओढ़ लिया, गुलामी से जोड़ लिया। दफ्तर जाता रोज सज धज, बनकर अधिकारी मंत्री जज, कमाने जाता बहुत दूर, बनकर डॉक्टर इंजीनियर। पत्नी को कहते माई डियर, पीता बियर, गम भुलाने को, झूठा आनंद पाने को। पर तेरी किस्मत की रेखा कमज़ोर, पत्नी के हाथों में तेरी ढोर। तू पैदा ही हुआ है बोझा ढोने को, बैठकर चुपके से रोने को। तू पति बुद्धि से कमज़ोर, मचाता है बहुत शोर, करता है व्यर्थ का हल्ला गुल्ला, और पत्नी बैठकर खाती है रसगुल्ला। तू खपा देता है पूरा जीवन, कमा कर लाता है अंधन, जोड़ता है व्यर्थ अपनापन, नाहक बना है स्वामी। तू लालची कामी, व्यर्थ लुटाता है जवानी, तू हरामी खानदानी। तू सुधर सकता नहीं जब तक नींद से जगता नहीं,
तू झूठा अहंकारी, तुझे प्रिय है नारी। तू व्यर्थ का झूठा पति परमेश्वर, कहाँ गया तेरा ऐश्वर, तेरे पास केवल करुण क्रंदन स्वर। तू दिन रात खप चल मर, बनकर पत्नी का नौकर, बनकर आती वह दुल्हन रानी। बन जाती है तुम्हारी महारानी, चलाती है शब्दों के सूक्ष्म हंटर, राज करती है पूरे परिवार पर। अधिकार जमाती है धन दौलत पूरे कारोबार पर, भोगती है राज, तू करता है कामकाज। भोगती है राज और तू करता है कामकाज, तेरे माँ बाप गुलाम हो जाते हैं अपने आप। वह खर्च करती है तेरा पाई पाई, और उसके गुलाम हो जाते हैं तेरे बहन भाई। तू उसे दुल्हन बनाकर लाता है, अब कपड़े और गहनों से खूब सजाता है, उस पर सब कुछ लुटाता है, अप्रत्यक्ष गुलामी करता है। गुर्राती है तो डरता है, और सब कुछ अपने आप करता है। सब कुछ अपने आप करता है, क्योंकि संस्कार घुल गया है खून में और उतर आया है तेरे जुनून में। उसे पत्नी बनाकर लाता है और सूक्ष्म हथकड़ियों में जकड़ जाता है। उसे पत्नी बनाकर लाता है और सूक्ष्म हथकड़ियों में जकड़ जाता है। व्यर्थ का दूल्हा राजा है, व्यर्थ का दूल्हा राजा है, सचमुच तू चूल्हा राजा है। बनकर पति नाज और नखरे उठाता है, बनकर पति नाज और नखरे उठाता है। सोच तू क्या पाता है, तेरे हाथ क्या आता है, सिवाय झिड़क और अपमान के, दुख दर्द विषपान के। अरे बेवकूफ़ पागल दास, जाग सके तो जाग, भाग सके तो भाग इस पति होने से, बच सती होने से। पति मतलब दुर्गति, पत्नी मतलब स्वामिनी। पति परमेश्वर खोखला, व्यर्थ का ढकोसला, तोड़ गुलामी की जंजीर, बन जा कोई साधु सन्यासी पीर। मत व्यर्थ कर जीवन और शरीर, स्वतंत्र हो जा, आनंद की मस्ती में खो जा। मन के सब कलुष धो जा, विषय वासना छोड़ दे, गुलामी की जंजीर तोड़ दे। जीवन की धारा को मोड़ दे, कुछ पुण्य कमा जा, परमात्मा में लीन होकर समा जा। ये पत्नी है तेरी स्वामिनी है, वासना से डोर तोड़ेगी नहीं, तुझे आसानी से छोड़ेगी नहीं। जान सके तो इसे जान, इसका असली रूप पहचान। थोड़ा प्रभु से डर, अपने पापों का प्रायश्चित कर, अपने कुकर्मों का नाश कर, योग का अभ्यास कर, समाधि लगा, अपनी प्रज्ञा जगा। अभ्यर्थना कर, योग ध्यान प्रार्थना कर, मन को मार ले, जीवन सुधार ले। सच्चा आनंद पाएगा स्वतंत्र रहकर, चलेगा सीना तनकर, मुक्त होगा शुद्ध होकर। हो शर्म होश में आ, मुक्त होगा शुद्ध होकर, होश में आ मत खा ठोकर। निर्वाण पाएगा बुद्ध होकर, निर्वाण पाएगा बुद्ध होकर, निर्वाण पाएगा बुद्ध होकर। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ध्यान से सुना। यदि ये कविता आपको पसंद आई हो, इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।